अगर आप सुबह आंख खुलते ही यह एक मंत्र बोल लेते हैं, तो शास्त्र कहते हैं कि दिन आपको नहीं चलाता, बल्कि आप दिन को चलाते हैं। जरा सोचिए, आंख खुलते ही हम सबसे पहले क्या करते हैं? फोन उठाते हैं, नोटिफिकेशन देखते हैं, चिंताएं पढ़ते हैं और दिन की शुरुआत ही भारी मन से हो जाती है। लेकिन शास्त्र कहते हैं कि सुबह की पहली दृष्टि जिस पर पड़ती है, वही पूरे दिन की दिशा तय करती है। इसीलिए वेदों में एक ऐसा मंत्र बताया गया है जिसे उठते ही अपने हाथों को देखकर बोला जाता है। यह कोई अंधविश्वास नहीं है, बल्कि दिन को साधने का एक शास्त्रीय तरीका है। अब ध्यान से सुनिए यह मंत्र। कराग्रे वस्थे लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूल्य तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। अब समझिए इस मंत्र का वास्तविक और गूढ़ अर्थ। कराग्रे वस्थे लक्ष्मी, इसका अर्थ है कि हाथों की उंगलियों में धन और अवसर का वास होता है। यानी जो भी धन या सफलता आएगी वह आपके हाथों के कर्म से आएगी। कर मध्य सरस्वती, हाथों के मध्य भाग में बुद्धि, विद्या और निर्णय शक्ति का वास माना गया है। यानी सही सोच और सही निर्णय आपके कर्मों को सही दिशा देते हैं। कर मूल्य तु गोविंद, हथेली की जड़ में भगवान विष्णु अर्थात जीवन का संतुलन, संरक्षण और स्थिरता का वास है। अब शास्त्र क्या कहना चाहते हैं, इसे समझिए। सुबह उठते ही हाथ देखने का अर्थ है, आज जो भी होगा वह मेरे कर्म से होगा। न भाग्य को दोष देना है, न किसी और को बहाना बनाना है। अब जानिए इस मंत्र का प्रभाव। इस मंत्र से मन स्थिर होता है, आलस्य टूटता है, दिन भर में होने वाली अनजानी गलतियां कम होती हैं और व्यक्ति अपने कर्म को सम्मान देना सीखता है। अब जानिए इस मंत्र की सही विधि। सुबह आंख खुलते ही बिस्तर पर बैठे बैठे दोनों हथेलियों को अपने सामने करें। 3 सेकंड तक उन्हें देखें और मन ही मन यह मंत्र बोलें। बस, ना कोई माला, ना कोई पूजा, ना कोई दिखावा। यह एक गुप्त सत्य है जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। शास्त्र कहते हैं कि जिस व्यक्ति की सुबह कर्म स्मरण से होती है, उसके जीवन में लक्ष्मी टिकती है, क्योंकि लक्ष्मी मेहनत का अपमान कभी नहीं सहती। अंत में बस इतना समझ लीजिए, यह मंत्र पैसा मांगने का मंत्र नहीं है, यह पैसे के योग्य बनने का मंत्र है। अगर आप सच में अपनी सुबह बदलना चाहते हैं, तो कल सुबह सबसे पहले फोन नहीं, अपने हाथ देखिए। अगर यह ज्ञान आपको सही लगा तो कमेंट में लिखिए, जय गोविंद।